बहुत खुशनसीब हूँ। ये कविता मैंने ये सोच के लिखा है कि जब हमारी नई-नई शादी होती है, हम ससुराल आते हैं, तो हमारे रिलेटिव वाले मम्मी-पापा, भाई-बहन, दीदी-जीजा सब कितने परेशान होते हैं कि हमारी मतलब बेटी वहाँ पे जाके खुश होगी कि नहीं होगी, लोग कैसे हैं। वो वहाँ अपने आप को अच्छे से रख पा रही है कि नहीं, अपने सपने पूरे कर पा रही है कि नहीं, वो खुश है कि नहीं, बाहर घूम टहल पा रही है कि नहीं। ऐसा ना हो कि वो कैद हो, जैसे लगता है कि मानो जंजीरों में जकड़ी हुई बाउंडेशन के अंदर हो। सब कुछ बहुत सारे ख़्याल आते हैं, तो ये सब ख़्याल को ध्यान में रखते हुए लोग बार-बार कॉल करके पूछते भी हैं, बेटा आप कैसी हो? ससुराल कैसा? कहते हैं ना कि जब एक बाप अपनी बेटी का हाथ अपने दामाद के हाथ में देता है ना, तो उससे यही उम्मीद करता है कि बेटा जो भी मैंने नहीं किया, इसकी सारी खुशियों की ज़िम्मेदारी अब आपकी है। जो मैं शायद जो कुछ नहीं कर पाया 20-22 साल, 25 साल जितने साल मेरे पास रहे, अगर कुछ सपने इसके अधूरे हैं, तो आप ज़रूर पूरा करिएगा, क्योंकि कहते हैं ना कि आप ही से इनका संसार होता है। एक पत्नी के लिए उसका पति ही सब कुछ होता है। जितने भी सपने होते हैं वो लेके आती है, उसके चेहरे की मुस्कुराहट का भी वो मतलब जो उसके, अगर वो खुश है ससुराल में तो समझे उसके पीछे उसके पति का ही हाथ होता है। उसके चेहरे की स्माइल बनी रहे, ये सब ध्यान में रखते। पापा लोग नहीं कहते बेटा हमेशा खुश रखिए, मेरे पापा भी ऐसे पूछते हैं बार बार, पूछते थे, मतलब 11 साल हो गई मेरी शादी को। तो इसी सब सोच में जब पापा बार बार पूछते थे, तो हमने कहा क्यों ना मैं एक कविता भी ऐसे लिखूं ताकि सारी लड़कियां ऐसे ही सुना दे, पापा लोग ऐसे ही हैं हस्बैंड। सच बताऊं तो मैं बहुत लकी हूँ कि मेरे हस्बैंड बहुत ही अच्छे हैं। मेरी हर छोटी सी छोटी, बड़ी से बड़ी जो भी मेरी ख्वाहिशें होती हैं ना, एक इंसान कहता है नहीं बस जिद पूरी करना, जिद और ख्वाहिशें, मेरी वो ज़रूरतें नहीं, मेरी ख्वाहिशें भी पूरी करते हैं। मैं बहुत लकी हूँ, वो बहुत अच्छे हैं। और इसलिए मैंने पापा को याद करते हुए ये कविताएं लिखी हैं कि मैं बहुत खुशनसीब हूँ। तो ये मैं कविता सुनाने जा रही हूँ, प्लीज़ आप लोग पूरा सुनिएगा, तभी तो पता चलेगा कि मैंने लिखा कैसे है। मैं बहुत मेहनत से लिखती हूँ यार, तो आप लोग समझ नहीं रहे हो। मैं बहुत मेरा कोई पूरा सुनता नहीं, कोई कमेंट भी नहीं आता, तो मेरा थोड़ी सी मैं अंदर से टूट जाती हूँ, लेकिन कोई बात नहीं है। मैं लिखना बंद तो नहीं करूँगी, कोई ना कोई टॉपिक तो लिखना शुरू ही करूँगी। फिलहाल मैं ये सुनाने जा रही हूँ, आप लोगों को ये कविता कैसी लगेगी ज़रूर बताइएगा। काफ़ी ठंडी भी है यहाँ पे, लेकिन ब्लोअर चलने की वजह से रूम गर्म है, तो इस वजह से मैंने स्वेटर भी नहीं पहना। अब मैं कविता सुनाने जा रही हूँ, प्लीज़ पूरा ज़रूर सुनिएगा। हुई है शादी किस्मत में खुशियाँ छाई हैं, हुई है शादी किस्मत में खुशियाँ छाई हैं, मिला है इतना प्यार करने वाला पति की आँखें भर आई हैं। पूरे हो रहे हैं सारे सपने, हर वादे पूरे होते हैं, पूरे हो रहे हैं सारे सपने, हर वादे पूरे होते हैं। मैं बहुत खुशनसीब हूँ, ये बात आपको बताते हैं। पापा आपने जैसा बोला था वह वैसा ही ध्यान रखते हैं, पापा आपने जैसा बोला था वो वैसा ही ध्यान रखते हैं। तुम ऐसे ही मुस्कुराओ बार बार वह यही कहते हैं। जब कभी मैं बीमार पड़ जाऊं तो वह बार बार डॉक्टर को दिखाते हैं। मैं बहुत खुशनसीब हूँ, ये बात आपको बताते हैं। जैसा आपने बोला था वह वैसा ध्यान रखते हैं, तुम ऐसे ही मुस्कुराओ बार बार वह यही कहते हैं। जब कभी मैं बीमार पड़ जाऊं तो वह बार बार डॉक्टर को दिखाते हैं। हम बहुत खुशनसीब हैं, ये बात आपको बताते हैं। ये भी लाइन ध्यान से सुनिएगा। रखते हैं ध्यान इतना कि मुझे कोई गम नहीं है, रखते हैं ध्यान इतना कि मुझे कोई गम नहीं है, तभी तो आज तक मेरा बचपना कम नहीं है। रखते हैं या ध्यान इतना कि मुझे कोई गम नहीं है, तभी तो आज तक मेरा बचपना कम नहीं है। मुझे तुम्हें मायके की कभी याद आने न दूंगा, तुम्हें मायके की कभी याद आने न दूंगा, हरदम वह यही कहते हैं। मैं बहुत खुशनसीब हूँ, ये बात आपको बताते हैं। मायके के अधूरे सपने, जैसे सपने के बारे में पापा पापा पूछते हैं, तो ये लाइन एकदम सटीक बैठती। मायके के अधूरे सपने अब यहाँ पूरे हो रहे हैं, मायके के अधूरे सपने अब यहाँ पूरे हो रहे हैं, वहाँ जहाँ नहीं घूमा अब यहाँ हम घूम रहे हैं। मायके के अधूरे सपने अब यहाँ पूरे हो रहे हैं, वहाँ जहाँ नहीं घूमा हम यहाँ घूम रहे हैं। हम अंदर रहकर ऊब न जाएं, हम अंदर रहकर ऊब न जाएं, हर बार वह नया प्लान बनाते हैं। मैं बहुत खुशनसीब हूँ, ये बात आपको बताते हैं। पाकर इनका साथ मेरा जीवन धन्य हो गया,
मैं अपने पति के लिए ये लाइनें बोल रही हूँ, प्लीज़ सुनिएगा ज़रूर। पाकर इनका साथ मेरा जीवन धन्य हो गया, 7 जन्म रहूँ इनके साथ मेरा मन यही कह गया। ये बहुत अच्छे हैं, ये बात आपको सुनाते हैं, मैं बहुत खुशनसीब हूँ, ये बात आपको बताते हैं। एक बार हम स्पीड तेज़ करके अब एक ही साथ में जो कोई बात नहीं करते हुए भी ये पूरी कविता सुना देते हैं। हुई है शादी किस्मत में खुशियाँ छाई हैं, मिला है इतना प्यार करने वाला पति की आँखें भर आई हैं। पूरे हो रहे हैं सारे सपने, हर वादे पूरे होते हैं, मैं बहुत खुशनसीब हूँ, ये बात आपको बताते हैं। जैसा आपने बोला था वह वैसा ही ध्यान रखते हैं, तुम ऐसे ही मुस्कुराओ हर बार वह यही कहते हैं। जब कभी मैं बीमार पड़ जाऊं वह बार बार डॉक्टर को दिखाते हैं, मैं बहुत खुशनसीब हूँ, ये बात आपको बताते हैं। रखते हैं ध्यान इतना कि मुझे कोई गम नहीं है, अरे रखते हैं ध्यान इतना कि मुझे कोई गम नहीं है, तभी तो आज तक मेरा बचपना कम नहीं है। तुम्हें मायके की याद कभी आने न दूंगा, हरदम वो यही कहते हैं, मैं बहुत खुशनसीब हूँ, ये बात आपको बताते हैं। मायके के अधूरे सपने अब यहाँ पूरे हो रहे हैं, वहाँ जहाँ नहीं घूमा अब हम यहाँ घूम रहे हैं। हम अंदर रहकर ऊब न जाएं, हर बार वह नया प्लान बनाते हैं, हम बहुत खुशनसीब हैं, ये बात आपको बताते हैं। पाकर इनका साथ मेरा जीवन धन्य हो गया, 7 जन्म इनके साथ रहो मेरा मन यही कह गया। ये बहुत अच्छे हैं, ये बात हम सबको बताते हैं, मैं बहुत खुशनसीब हूँ, ये बात आपको बताते हैं। देखिए ये मेरी कविता है जो कि मैंने लिखा, मेरी कविता नंबर 9 है ये, मैंने जबकि 8 कविताएं पहले ही भी अपलोड कर चुकी हूँ। प्लीज़ आप लोग ज़रूर बताइएगा मेरी कविताएं कैसी लगती हैं। पूरी कविता सुनने के लिए थैंक यू।